वेलकम बैक टू माय चैनल बफाटिंग बॉयज़। तो आज हम लोग रिव्यू और अनबॉक्सिंग करेंगे फिटगेट स्पिनर, जो आजकल मार्केट में बहुत चल रहा है। फेसबुक, इंस्टाग्राम और न जाने कहाँ से इसके बारे में वीडियो आ रहे हैं। सो मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। ये कुछ 145 रुपीज़ का है और ये 299 रुपीज़ का है। ये LED फिटगेट स्पिनर है, इसको हैंड स्पिनर भी बोलते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। इसका अनबॉक्सिंग देखा आपने, फिटगेट स्पिनर, हैंड स्पिनर बोलते। इसका यूज़ एक्चुअली होता है आपको ऑफिस वगैरह में फ्री बैठे हुए, आपकी कोई बैड हैबिट है पाँव हिलाना या पेन वगैरह, खोलना, इसको बंद करना, खोलना, फिर से बंद करना, ऐसे ऐसे घुमाना या फिर मुंह में डालना या अपने नाखून को मुंह में डालना, कोई आपकी बैड हैबिट होती है तो उसको दूर करने के लिए हैंड स्पिनर बना है। तो आप देख सकते हैं इसको, बस यही इसका यूज़ है, बाकी इसका कोई यूज़ होता नहीं है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल जिसका नाम है बफाटिंग बॉयज़।